लास्ट क्लास रे आमे पढ़ितला इंटीरियर ऑफ अर्थ। इने आमे डिस्कशन करथिला इनडायरेक्ट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन आउ डायरेक्ट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन। तो इनडायरेक्ट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन आउ डायरेक्ट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन पढ़ला। आउ ई दुई प्रकार सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन के नेकी आमे अर्थ रो इंटरनल स्ट्रक्चर और सॉरी इंटीरियर ऑफ अर्थ बाबद रे किछि ना किछि आमे नॉलेज पाइछु। लाइक कंपोजिशन केनता अच्छे, इंटरनल स्ट्रक्चर केनता अच्छे, केतेटा लेयर अच्छे, केते डेप्थ ऑफ मेटाल माने सॉलिड स्टेट रे रहउछन, केते डेप्थ ऑफ लिक्विड स्टेट रे अछन, केन जगह रे प्रेशर केते रहउची, केन जगह रे हीट केते रहउची, केने एक्वाफेयर रहउची और माने ई प्रकार सब आमे इनफॉरमेशन कि माने बहुत सारा इनफॉरमेशन आमे गेन करि सारछु। फिर भी यदि कंपेयर करमा आमे टोटल इंटरनल स्ट्रक्चर के जेते बेले देखमा आमे बहुत कम किछि आमे ज्ञान पाइछु ऊपर। बहुत सारा जिनिस स्टिल अनएक्सप्लोर्ड अछि। तो आमर जियो साइंटिस्ट माने एबे भी लगी रहिछन, दिन को दिन माने नुआ नुआ जिनिस डिस्कवर करछन, नुआ नुआ माने इनफॉरमेशन पाइकी आमर जेन इंटीरियर ऑफ अर्थ बाबद रे आमर नॉलेज बेस के बढ़े बढ़े चलीछन। तो आज आम देखमा अर्थक्वेक। तो अर्थक्वेक बाबद रे आम समस्ते अवगत अच्छे छोड़ दिन पेपर रे पढ़ी जो नेपाल रे भूमिकंप है। नेपाल 6.8 भूमिकंप स्ट्राइक करी। तो इतार जो कहे किटा बिल्डिंग भांगी जाइए, विभिन्न प्रकार इंफ्रास्ट्रक्चर भांगी जाइए, लोक मरी जाइछन। तो यही प्रकार न्यूज माने आम जाचु बेसिकली भारत रे उत्तर भारत रे आम भूमिकंप प्रभाव अनुभव करछुं। तो इन्हें दिखाई तो अर्थक्वेक काना अर्थक्वेक इज द फेनोमेनन ऑफ शेकिंग द अर्थ माने इटा गोटे फेनोमेनन मीन्स काना गोटे प्रक्रियाटे प्रोसेस कार शेकिंग ऑफ अर्थ जेन प्रोसेस रे अर्थ टा काना होची थरुची माने कंपन सृष्टि होची। तो इटा काना अर्थक्वेक इज ए फेनोमेनन ऑफ शेकिंग ऑफ अर्थ ए नेचुरल इवेंट। इटा गोटे काना होची प्राकृतिक घटनाटी कॉज ड्यू टू रिलीज ऑफ एनर्जी कार द्वारा होची रिलीज ऑफ एनर्जी। रिलीज ऑफ एनर्जी केने होची हमें जानिछु इटा होची सेस्मिक एक्टिविटी सबू माने इंटीरियर ऑफ अर्थ रे ही घटसी। तो आमर पृथ्वीर अभ्यंतरीण रे जदि किसी एनर्जी रिलीज होची सेटा काना होची वेव सृष्टि करूची, तरंग सृष्टि करूची जेनटा कि माने पृथ्वीर बॉडी सारा थ्रू आउट दी माने अर्थ बॉडी इटा मूव करसी माने ऑल डायरेक्शन रे समस्त दिगरे इटा मूव करसी। तो इने देखुन व्हेयर डज द अर्थ शेक अर्थ टा थरुचे कारी ता रीजन जानमा। द रिलीज ऑफ एनर्जी अकर्स अलोंग द फॉल्ट मीन्स काना अर्थ रो क्रस्ट रे कोनोसी जगह रे शार्प ब्रेक हेले माने कोनोसी जगह रे कटि जाइची शार्प ब्रेक हेले क्रस्ट ऊपर ताके हमें फॉल्ट कहसु। तो ये फॉल्ट रे एनर्जी रिलीज हेले काना होची पृथ्वीटा थरुची। तो एनर्जी का रिलीज होची जेते बेले आमे थापड़ी पिटिसु दुईटा हाथ पाफुली जेते बेले माड़ होची तो सेने का होची एनर्जी रिलीज होची। केन एनर्जी आई ध्वनि सेटा भी गोटे एनर्जी। सेकेंड केस रे किछि हीट जनरेट होची जेते बेले अधिका जोरे स्ट्राइक करबे देखबे सेने हीट किछि जनरेट होची आपण मानकर पाफुली रे देखबे सेने किछि गरम अनुभूत होची। ठीक सेंती ए फॉल्ट इज नथिंग बट ए शार्प ब्रेक इन क्रिस्टल रॉक माने क्रस्ट रॉक माने अच्छे सेना जदि शार्प ब्रेक कौन सी जगह होची सेटा के आमे कहूँ फॉल्ट कहूँ। तो से केस रे आने कहा होची एनर्जी रिलीज होची केंती रिलीज होची तो चालू ना कि हाउ डज इट अकर इटा सब घटुचे केंती कि हाउ डज इट अकर इटा घटुची। तो चलून देखे रॉक्स एलोंग द फॉल्ट टेंड टू मूव इन अपोजिट डायरेक्शन। देखो इटा हला माने गुटे फॉल्ट रे रॉक अच्छन इ प्रकार इटा गोटे रॉक तो इने का हेबे दुईटा रॉक जेन हला इटा अपोजिट डायरेक्शन रे मूव करवार लगी से माने सब बेले चाहेसन ताकर गोटे प्रकृति अछि। तो rocks along the fault tend to move in opposite direction as the overlying rock strata press them। देखुन इटा क्रस्ट है इने इंटीरियर रे इटा रोचे किछि रॉक रोचे फॉल्ट लाइन रे गोटे इ प्रकार इटा फॉल्टा रहला। तो इने दुईटा रॉक रहला इतार ऊपर काना अछि क्रस्ट अछि पुनी माने देखुन पृष्ठ ऊपर भूमिकंप ना हुए माने
आभ्यंतरीण पृष्ठर टे भीतर के सब जिनिस घटुचे तो ये तार ऊपर लेयार रहा जेन पूरा जेन आउटर सरफेसटा रहा इने काଣା अच्छे तार तो प्रेशर पड़े नहीं तार वेट अच्छे तो जेन ऊपरी जेन फोर्स पड़े इन उपरे इमाने क्या होचन ओवरलाइंग रॉक स्ट्राटा प्रेस देम इन को प्रेशर दिया होचे दौचे किए तार ऊपर रॉक स्ट्राटा माने अच्छे पृथ्वी पृष्ठ उपरे सरफेस उपरे दी फ्रिक्शन लॉक्स देम टुगेदर तो इने जेन लॉक्स देम टुगेदर कहे लॉक्स माने काଣା इने ताला चाबी किसी आसूची नाई देखुन जिते बेले आपनकर पापुली के जोर रे घस माने घसवा के ट्राए करबे प्रेशर देकी देखबे जे पापुली खसिरबार नहीं गोटे जगह माने मूव नहीं करवार मीन सेटा लॉक होउची स्टक होगी रही जाउची तो इने जिते बेले दुईटा रॉक अच्छे ऊपर इटा गोटे रॉक है आउ इटा गोटे रॉक है इटा हूँ फॉल्टा जिते ऊपरी पृष्ठ व स्ट्राटा ऑफ रॉक रो प्रेशर पड़ुची इमाने काଣା होउछन ये प्रेशर एत अधिका हो इने फ्रिक्शन जेन क्रिएट हो स्टक करके रखी दौर और लॉक करके रखी दौर तो देखुन हाउएवर देयर टेंडेंसी टू मूव अपार्ट एट सम पॉइंट ऑफ द टाइम ओवरकम द फ्रिक्शन किंतु तांकर तो प्रकृति अच्छी अपोजिट डायरेक्शन में मूव करवार ऊपर पुणी प्रेशर अधिका हो तो ये प्रेशर एत अधिका है जे फ्रिक्शनटा एज ए रिजल्ट दि ब्लॉक गेट्स डिफॉर्म एंड इवेंचुअली दे स्लाइड फास्ट वन एनदर एब्रप्टली तो इन प्रेशर पड़ा ऊपर प्रेशर एमाउंटा एत अधिका है जे इन लॉक अच्छे जेन फ्रिक्शन द्वारा लॉक होटा के ई प्रेशरटा एक्सीड करुच्ची अधिका हो जद्वारा काଣା हो माने स्लाइड फास्ट कर देखुन एमती अच्छे गोटे जगार इमाने क्या करेंगे ये रॉकटा याड के मूव करवा और ये रॉक पीसटा याड के मूव कर माने स्लाइड फास्ट करें ये डायरेक्शन मूव कला ये डायरेक्शन मूव कला तो एते जोर रे घसी मूव कला तो इन क्या बा इन एनर्जी रिलीज हवा इनु काଣା रिलीज होची किसी एनर्जी रिलीज होची तो से एनर्जीटा क्या आणुची चारि दिक के मूव करुची माने सबु दिग आड़े इटा मूव कला हाउएवर देयर टेंडेंसी टू मूव अपार्ट एट सम पॉइंट जेन तांकर जेन प्रकृति रे होची अपोजिट डायरेक्शन मूव करवाटा ओवरकम्स द फ्रिक्शन ई फ्रिक्शन के एक्सीड करुची माने क्या करुची एक्सीड करुची बड़की जाउची से फ्रिक्शन जेन दुई जन को बांधिकी रखितला से तानु इमानकर फोर्सटा अधिका हला तो इमाने से फ्रिक्शनटा काम नहीं कला इमाने परस्पर के इमाने पास करिकी गले स्लाइड पास करिकी पड़ाली एज ए रिजल्ट दि ब्लॉक गेट्स डिफॉर्म डिफॉर्म काଣା डिफॉर्म मीन्स काଣା गोटे जिनिसटे आउटर प्रेशर और फोर्स द्वारा तार ओरिजिनल शेप रु किछि शेप और साइज रे चेंज आसवाटे डिफॉर्म कहसु एंड इवेंचुअली दे स्लाइड फास्ट वन एनादर एवं माने से माने परवर्ती मुहूर्त में स्लाइड फास्ट करके पलासन परस्पर को माने एमती पास करके पलाबे स्लाइड होगी फास्ट करके पलाबे पुणी केमती आस्ते आस्ते नहीं एब्रप्टली सडनली दिस कॉजेस रिलीज ऑफ एनर्जी एंड एनर्जी वेव्स ट्रैवल इन ऑल डायरेक्शन हाथ के घसुन देखिए जिन एनर्जी रिलीज होची किसी हीट जनरेट होची लाइक सेम माने आमर जिते बेले दुईटा रॉक फॉल्ट एलोंग दी फॉल्ट स्लाइड फास्ट करुचन एब्रप्टली सेने भी रिलीज होचे एनर्जी इन केन प्रकार एनर्जी वेव आकार एनर्जी रिलीज होची आउ सेटा ऑल डायरेक्शन रे मूव करुची देखुन इटा गोटे रॉक है इटा गोटे रॉक आ इटा होचे फॉल्टा ई प्रकार मूव करसन ई रॉकटा याड के मूव कला ई डायरेक्शन रे ई रॉकटा याडे मूव कला तो ये मैंने स्लाइड फास्ट करुचन आ इन फ्रिक्शन क्रिएट होई फ्रिक्शनटा किसी टाइम मान को बांधिकी रखुची किंतु इमान टेंडेंसीटा बढ़ुची कार द्वारा ओवरलाइंग स्ट्राटार प्रेशर द्वारा ये टेंडेंसीटा एत अधिका है जे फ्रिक्शन लॉक के माने एक्सीड गले आउ इमाने स्लाइड फास्ट करके आगे बढ़ले जिते बड़े इन्हें एनर्जी रिलीज है जेनटा कि वेव एनर्जी आकार पृथ्वीर सबुआड़े यहाँ मूव कला चारि डायरेक्शन रे मूव करुची तो इना काଣା हला आमर देहरे जदि किसी तरंग जाउचे बॉडी थरसी तो सेम इने पृथ्वी सह भी सेम जिनिस घटुची इने देखुन इवेंचुअली रॉक गेट्स डिफॉर्म इन रॉक अच्छे शेप साइज रे परिवर्तन आसूची देन स्लाइड फास्ट वन एनदर डिफॉर्म केमती होची साइज देख प्रत्येक रॉकर इलास्टिसिटी किसी रोची से मैंने किसीटा प्रेशर झेली पारुचन आउ देन काଣା करुचन नाई सही पाले सेटा माने ब्रिटिल
भांगी जाउछन केतेटा गैस रे और केतेटा गैस रे फिर पूर्व शेप के पळे आछन रॉक गेट्स डिफॉर्म स्लाइड फास्ट वन एनदर एब्रप्टली रिलीज एनर्जी जेनटा कि अर्थक्वेक रो परवर्ती मुहूर्त रे अर्थक्वेक इटा क्रिएट करूची तो इने देखूं माने किछिटा टर्म माने अर्थक्वेक इने पृथ्वी पृष्ठ रे काना रहउची एपी सेंटर रहउची सरफेस रे सेटा केनटा पॉइंट एग्जैक्टली ऑन दी फोकस ऑन दी सरफेस ऑफ क्रस्ट तो फोकस जानवा के पड़वा काना फोकस होची और इता के हमें अदर अलगा ना हाइपो सेंटर कहूछु जेनटा कि पॉइंट वेयर एनर्जी इज रिलीज जेन पॉइंट इंटरनल माने पृथ्वीर इंटीरियर रे जेने एनर्जी रिलीज हला जेने एक्चुअल फ्रिक्शन घटी जे सेने एनर्जी रिलीज हे से पॉइंट के हमें फोकस कहूछु आउ तार एक्जैक्टली ऊपर जेन पॉइंट अच्छे ताके एपिसेंटर कहा जाउ तो इन्हें एनर्जी रिलीज हला देखुन चारि दिकेटा मूव करछि ट्रावेल करछि इन ऑल डायरेक्शन आस्ते आस्ते इटा पृथ्वी पृष्ठ पहुँचुछि कि आउ केतेटा वेब परस्पर मध्य इंटरएक्ट करिक नुआ प्रकार वेब सृष्टि करूछन जेनटा बॉडी देखी जाइसी ताके बॉडी वेब भी कहूछु जेनटा सरफेस के आसुछि ताके सरफेस वेब कहूछु जेनटा पृथ्वी पृष्ठ रे पहला पहुँचुछि ताके प्राइमरी वेब कहूछु जेनटा टिके टाइम लेग रे पहुँचुछि ताके सेकेंडरी वेब कहूछु ई प्रकार ताकर क्लासिफिकेशन भी अछि the point where the energy is released called focus or hypocenter जेन पॉइंट रे एनर्जी टा रिलीज होछि ताके फोकस और हाइपोसेंटर कहा जाउछि एंड द पॉइंट नियरेस्ट टू द फोकस नियरेस्ट केंदा हवा परपेंडिकुलर डिस्टेंस ता तो नियरेस्ट एसी ना सरफेस इज कॉल्ड एपिसेंटर तो पृथ्वी पृष्ठ रे जेन पॉइंट नियरेस्ट होछि ताके हमें एपिसेंटर कहूछु फास्ट टू एक्सपीरियंस द वेव ई एपिसेंटर होछि वेवटा पहला से पॉइंट रे का एक्सपीरियंस सी जेनटा कि डायरेक्टली अबव दी फोकस जेनटा कि फोकस रो ठीक ऊपर ही थीसी एटा जदी फोकस हला एटा होछि एपिसेंटर उल्टा भी नहीं ऊपरटा होछि एपिसेंटर सेंटर मीन्स हमें बहुत टाइम रे मझरे थिया बोली अनुमान करना सो किंतु एटा भूल ऊपर जेनटा रहि ताके एपिसेंटर और भीतर जेनटा रहि ताके फोकस और हाइपोसेंटर कहा जाउछि तो इने अर्थक्वेक बाबद ऑल दी नेचुरल अर्थक्वेक्स टेक प्लेस इन लिथोस्फीयर सबू जहाँ भी अर्थक्वेक रहा सबू लिथोस्फीयर रे ही घटुची पोर्शन ऑफ दी डेप्थ अप टू 200 किलोमीटर फ्रॉम दी सरफेस तो लिथोस्फीयर डागणा पृथ्वी पृष्ठरू 200 किलोमीटर गभीरता पर्यंत अंचल के आम लिथोस्फीयर कहूँ ठीक अच्छे देन रोचे आम आइस्थनोस्फीयर जेनटा कि मेंटल ऊपरी भागे कहूँ तो लिथोस्फीयर काଣା रोचे बड़ रॉक किसी रोचे छोट रॉक माने रोचे इने आक्वाफियर भी रोचे रॉक लेयर माने विभिन्नटा रोचे तो जहाँ भी अर्थक्वेक घटुचे सब केने होचे ई लिथोस्फीयर भितरे ही होची ठीक अच्छे seismograph records the waves reaching the surface तो इने गोटे इंस्ट्रूमेंट आसला जानना seismograph कहूँ सेटा काଣା होची record the waves reaching the surface के जेन वेव माने पहुँचुचे ताके रेकर्ड करुची ए कर्व ऑफ अर्थक्वेक वेव्स रेकॉर्डेड हियर इने गोटे माने कर्व टे रेकॉर्डेड होची कर्व जानिछन तो ई प्रकार एक्स एक्सिस वाई एक्सिस ई प्रकार अर्थक्वेक वेव माने इने रेकॉर्डेड होची इने का होचे तीनटा डिस्टिंक्ट सेक्शन रहउची तीन प्रकार वेव लगी तीन प्रकार कर्व इने रेकॉर्डेड होची रिप्रेजेंटिंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेव पैटर्न्स माने विभिन्न टाइप रो वेव पैटर्न्स इने क्रिएट कर तार इंटेंसिटी इफ माने सब इने रेकॉर्डेड होची अर्थक्वेक वेव्स तो अर्थक्वेक वेव्स तो जानला हमें विभिन्न प्रकार को जानिछु तो इटा कैटेगराइज होइछे दुई प्रकार फर्स्ट वन बॉडी वेव सेकंड वन सरफेस वेव तो बॉडी वेव्स काଣା generated at the focus and moves in all direction traveling through the body of earth डेफिनेशन रो का जानि पारमा फोकस रे तो क्रिएट हवा मूव्स इन ऑल डायरेक्शन सब डायरेक्शन रे मूव करबे देखुन ई पिक्चर रे रिप्रेजेंट करा हैछि ट्रैवलिंग थ्रू द बॉडी ऑफ अर्थ किंतु इटा पृथ्वीर बॉडी थ्रू आउट द बॉडी इटा मूव करि पारसी
तो इता के आमे केन ना देला बॉडी वेव ना देला। सेकेंडा सरफेस वेव। सरफेस वेव्स काना बॉडी वेव्स इंटरैक्ट विथ सरफेस रॉक्स एंड जनरेट न्यू सेट ऑफ वेव्स। तो इटा जेन इन बॉडी वेव्स मूव करछि इटा सरफेस रो रॉक मानकर सह इंटरैक्ट करछि आउ नुआ कैरेक्टरिस्टिक धारण करथिबा एक नुआ डिफरेंट टाइप ऑफ वेव्स जनरेट कला नुआ सेट ऑफ वेव्स जाके आमे कहूछु सरफेस वेव मूव एलोंग दी सरफेस। इटा खाली देखुन इटा गला बॉडी वेव ए रॉक सह इंटरैक्ट कला नुआ कैरेक्टरिस्टिक आनला पृथ्वी पृष्ठ रे पहुंचला इटा सरफेस ऊपर ही मूव करिछि। इटा हो सरफेस वेव माने मूव एलोंग दी सरफेस एथिले इटा कहा जायछि सरफेस वेव हेंस द नेम सरफेस वेव। The velocity of waves changes as they travel through materials with different density। इन्हें कहा जाए जे ये जन वेव्स मानकर वेलोसिटी टा जन डिफरेंट मटेरियल्स मानकर थ्रू मूव करसन हेंती तो नाइन जे पृथ्वीर सबुआड़े लिक्विड अच्छी खाली सॉलिड अच्छी विभिन्न जगह विभिन्न प्रकार मटेरियल्स अच्छी तो तार ये वेलोसिटी ऑफ वेव्सटा कारण ऊपर डिपेंड करुँची इने जे रहला मटेरियल्स तार डेंसिटी ऊपर डिपेंड करुँची densities of the materials। the denser the materials the higher the velocity। materials जेते dense रहबा तार velocity टा वेव मानकर सेते अधिक हवा। तो गोटे जगह जदि मन कर किरोसिन अच्छे गोटे जगह मन कर अलग किसी जिनिस अच्छे काना कहमा अलग किसी माने वाटर रोचे डेंसिटी तो कार अधिका वाटर तो निहाती ने वाटर स्पीड अधिका हवा। डायरेक्शन आल्सो चेंजेस एज दे रिफ्लेक्ट रिफ्रैक्ट व्हेन कमिंग अक्रॉस मटेरियल्स विथ डिफरेंट डेंसिटी। तो इन्हें कहा जायछि तांकर डायरेक्शन भी चेंज होछि काहे थिया द्वारा कारण से माने रिफ्लेक्ट भी होछन रिफ्रैक्ट भी होछन व्हेन दे कमिंग अक्रॉस मटेरियल्स विथ डिफरेंट डेंसिटी माने अधिका डेंस मटेरियल किछि अछि वेवटा सेने रिफ्लेक्ट बैक हो जाउछि केतटारे टिके कम डेंसिटी मटेरियल अच्छे से कहाँ तार दिगटा परिवर्तन करिए बंकई पड़े ताकि आम रिफ्रैक्शन कहू। तो एमती कि तार डायरेक्शन रे चेंज भी आसूचे। तो डायरेक्शन ऑफ वेव्स जेन है चेंज आसला कार ऊपर डिपेंड कला डेंसिटी ऑफ मटेरियल तो से किसी इंटरैक्ट करी तार डेंसिटी चेंज करुच्ची। तो इन्हें देखुन अर्थक्वेक वेव्सटा केमती रेकर्डेड होती सेस्मोग्राफ रे इटा ई सेक्शनटा देखुन पी वेव्स प्राइमरी वेव्स इटा देखुन सेकेंडरी वेव्स इटा देखुन सरफेस वेव अराइवल टाइम्स पहला कि आस प्राइमरी वेव्स सेकेंडरी वेव्स देन सरफेस वेव लास्ट पहुँचुची। फर्दर दी बॉडी वेव्स कैन बी कैटेगराइज्ड इनटू। तो बॉडी वेव्स आम जानला जेनटा पृथ्वीर बॉडी देकी मूव करू तो पृथ्वीर थ्रू आउट दी बॉडी जेन वेवटा मूव कला ताके बॉडी वेव्स कहला। तो बॉडी वेव के फर्दर दुईटा सब कैटेगरी डिवाइड कला काଣା है गोटे प्राइमरी वेव्स आ गोटे सेकेंडरी वेव्स मूव फास्टर एंड फास्ट टू अराइव एट दी सरफेस। इटा काଣା समस्त अधिका बेगर गति करुच्ची आ ये काଣା फास्ट टू अराइव दी सरफेस इटा पृथ्वी पृष्ठ विभिन्न प्रकार वेव रहा पहला पहुँचुची से तार ना हो प्राइमरी वेव्स सिमिलर टू दी साउंड ऑफ वेव्स। ये वेवटा साउंड वेव सह प्राय सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक धारण करसी सो दी नेम प्राइमरी वेव्स कारण काଣା ये पहला पहुँची जासी पृथ्वी पृष्ठ के। सेकेंडरी वेव्स काଣା एराइव्स एट दी सरफेस विथ सम टाइम लैग माने ये किसी टाइम लैग देगी पृथ्वी पृष्ठ रे पहुँचुची प्राइमरी वेव रु किसी टाइम समय व्यवधान यहाँ पृष्ठ रे पहुँचुची तेणुक तार ना हो सेकेंडरी वेव सेकेंड रे पहुँचला कैन ओनली ट्रैवल थ्रू सॉलिड इटा केवल सॉलिड द्वारा मूव करसी हेंस दी नेम सॉरी तो ये सेकेंडरी वेवटा क्या खाली सॉलिड देकी मूव करुच्छे किंतु प्राइमरी वेवटा तीन मीडियम देकी वेव माने मूव करी पारसी लाइक सॉलिड भी रोचे लिक्विड भी रोचे और गैसियस स्टेट भी किसी अच्छी तो गैसियस देकी भी से जाई पारुची। तो तीन स्टेट ऑफ मटेरियल्स देकी प्राइमरी वेव मूव करला बेले सेकेंडरी वेवटा खाली सॉलिड स्टेट देकी मूव करी पारसी। द यूनिक फीचर्स ऑफ एस वेव हेल्प साइंटिस्ट टू अंडरस्टैंड द स्ट्रक्चर ऑफ इंटीरियर ऑफ अर्थ। तो एस वेव्र किसी यूनिक फीचर रही सेकेंडरी वेव्र जेनटा कि साइंटिस्ट मान को स्ट्रक्चर ऑफ इंटीरियर ऑफ अर्थ के स्टडी करवा हेल्प करसी। देखो कहाँ सेटा
वेव्स आर एफेक्टेड बाय रिफ्लेक्शन रिबाउंड माने जेन डायरेक्शन आसी से डायरेक्शन देखिए फेरी जावाटा रिफ्रैक्शन चेंज इन डायरेक्शन एंड शोइंग वेरिएशन इन डायरेक्शन ऑफ वेव्स तो यहाँ काଣା करसी डायरेक्शन ऑफ वेव्स के ये वेरिएशन आणुची इनफर विथ हेल्प ऑफ एक रेकॉर्ड ऑन सेस्मोग्राफ और ये सब जिनिस माने सेस्मोग्राफ रे सिमिलरली अकॉर्डिंगली रेकॉर्ड हेसी क्या क्या हेसी वेव्सटा रिफ्लेक्टेड होची रिफ्रैक्टेड भी होची आउ काଣା होची तार डायरेक्शन रे चेंज आणुची जेनटा कि सेस्मोग्राफ रे अकॉर्डिंगली recorded होची दिस सरफेस वेव्स आर द लास्ट टू रिपोर्ट ऑन दिस सेस्मोग्राफ तो लास्ट सबुठारु केन वेव रेकॉर्डेड होची सरफेस वेव काଣା इटा जानमा दीज वेव्स आर डिस्ट्रक्टिव तो जहाँ भी डिस्ट्रक्शन आणुचे सब कार द्वारा होची प्रायतः सरफेस वेव द्वारा घटुची दे कॉज डिस्प्लेसमेंट ऑफ रॉक्स माने कौन सी जगह समतल भूमि हो सेने पहाड़टे भी हो जाता बहुत बड़ खालटे भी हो जाता माने बड़ बड़ रॉक स्ट्रक्चर पर ये डिस्प्लेसमेंट आणुची हेन्स कोलाप्स ऑफ स्ट्रक्चर तो इतार द्वारा काଣା होची माने नेशनल हाईवे माने भांगी जाइसी भूस्खलन घटुची बिल्डिंग माने भांगी जाउची तो इटा मोस्ट डिस्ट्रक्टिव अधिका डैमेज आणुची आम सरफेस वेवटा सब मन रखबे मोस्ट डिस्ट्रक्टिव वेव केनटा सरफेस वेव एबे देखमा प्रोपागेशन ऑफ अर्थ क्वेक वेव्स माने ये जन डिफरेंट टाइप ऑफ आम वेव्स जाना इटा केंती प्रोपागेट करछि अर्थ बॉडी ऊपर डिफरेंट टाइप्स ऑफ अर्थक्वेक वेव्स ट्रैवल इन डिफरेंट मैनर्स माने जेन तीन प्रकार वेव देखला इ माने समान हिसाब रे मूव नहीं करन डिफरेंट मैनर इ माने मूव करूछ देखो एज दे मूव और प्रोपागेट दे कज भाइब्रेशन देखो आमर बॉडी भितर भी किसी यदि मूव कला भाइब्रेट निहाती हेबा जेन भी जिनिस ऊपर भाइब्रेट हेबा ही हेबा किसी मूव कले माने तार भितर मटेरियल माने अच्छे ये जेन मटेरियल माने अच्छे गोटे बॉडी भितर इने जदि किसी जिनिसटे मूव कला इ माने तो पहले ये कन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स और मटेरियल माने डिस्प्लेस हेबे जार द्वारा काଣା हेबा इ पार्टिकलटा इनको इ पार्टिकलटा जदि इनके फले आसला एमती मूव कले इटा काଣା हला ताकर इंटरनल स्ट्रक्चर रे चेंज आसला इंटरनल स्ट्रक्चर रे जदि चेंज आसुची माने कम टाइम व्यवधान रे सेने तो वाइब्रेट हेबा और शेक हेबा हेन्स माने सेमती कि एका इने वाइब्रेट क्रिएट होची हेबा ना इनर जिनिसटे इनको पले आछे इनर जिनिसटे इनको पले आछे मीन्स काଣା ताको इंटरनल जेन अच्छे स्ट्रक्चर रे चेंज आसुची कम टाइम व्यवधान रे चेंज पले आछे तो इटा ओवरऑल बॉडी रे वाइब्रेशन आणुची तो इन्हें देखो एज दे मूव और प्रोपागेट दे कॉज वाइब्रेशन इन द बॉडी ऑफ द रॉक्स थ्रू व्हिच दे पासेस जेन रॉक देखी वेब माने मूव करूछन सेटा से बॉडी रे काଣା अनुछन वाइब्रेशन क्रिएट करूछन इन्हें देखो इटा गोटे वेबटे इटा मूव करिछि पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन तो ये वेब जते बेले इन्हें एंटर करछि इन्हें तांकर जेन कन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स अने छोट छोट होइछे ताहाके मूव करछि याडे साडे भितरे तो माने माने फाइनली दे से रॉकटा काଣା होइछे इने वाइब्रेशन रे एफेक्टेड होइछे पी वेव्स वाइब्रेट पैरेलल टू द डायरेक्शन ऑफ वेव्स पैरेलली ये पी वेवटा प्राइमरी वेवटा मूव करछि मीन्स दिस एक्सर्ट प्रेशर ऑन द मटेरियल इन व्हिच डायरेक्शन ऑफ द प्रोपागेशन रे ये पार्टिकल माने को मूव करछि एक्सर्ट प्रेशर ऑन द मटेरियल इन द डायरेक्शन ऑफ प्रोपागेशन तो पी वेवटा केंदे मूव करछि वाइब्रेट पैरेलल टू द डायरेक्शन ऑफ द वेव्स इटा देखो वेवटा एंती मूव करूचे पी वेवटा तो इने पार्टिकल मान को सेम डायरेक्शन रे मूव करसी इने जेन कन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल रहला इ मान को सेम डायरेक्शन रे एका कराबा वाइब्रेट कराबा वाइब्रेशन रो डायरेक्शन टा सेम हबा एज दे रिजल्ट इट क्रिएट डेंसिटी डिफरेंस इन द मटेरियल्स निहाती हबा देखो इटा अछि एंती मूव कला तो यार से जब ये मूव कला पी वेवटा इंडियन पार्टिकल माने अच्छे आगु ये पार्टिकल मान को पहुँची नौचे ई एंड तक में रॉक रो तो इने जेन डेंसिटी आगु जेन थिला पार्टिकल माने इने कम जगह सब रही गले तो डेंसिटी डिफरेंस आसला कि इने कम डेंसिटी हला इने अधिका डेंसिटी हला लीडिंग टू द स्ट्रेचिंग एंड स्क्वीजिंग ऑफ द मटेरियल तो इटा काଣା आनसी ये जेन मटेरियल से स्ट्रेचिंग और स्क्वीजिंग आनुची माने टाणी दूची और कम्प्रेक्स करी दूची धाड़ी धार देखुन माने एग्जांपल दे देखुन इटा मन करूँ धाड़ीटे
धाड़ी रे आमे आगड़े ठिया होइछुं आमे आके मुव कला फेर घुची आसला तो कहाँ बा आमर पछाड़े जेन मैंने ठिया होइतबे कहाँ भी माने जेन कहूँ काଣା पाके पाके आसिक जगा तड़ा जेन कहसुँ से प्रकार लागी लागी जिबे तो माने स्क्वीज हो जिबे और स्ट्रेच हो जिबे पचके घुंचिकी तो जदि आमे वेब्र सेम डायरेक्शन रे मूव करछुं इटा काଣା आनुचे स्ट्रेचिंग और स्क्वीजिंग आनुची तो इटा कार द्वारा होची प्राइमरी वेब द्वारा होची all the three waves vibrate perpendicular to all the three waves vibrate perpendicular to the direction of propagation. The direction of vibration of S wave is perpendicular to the wave direction in the vertical plane. तो सेकेंडरी वेव रो केन प्रकार वाइब्रेशन क्रिएट करसी देखो इटा प्रोपागेशन ऑफ वेव रो डायरेक्शन तो इटा जदि ई प्रकार पार्टिकल मान को मूव कला परपेंडिकुलर हिसाब रे याड के मूव कला पार्टिकल मान को और याड के पठे देला ई प्रकार मूव कले इटा के हमें कहूँ परपेंडिकुलर टू दी वेव डायरेक्शन डायरेक्शन सही भूलंब भाव पार्टिकल मान को मूव कर ई प्रकार मूव करवाटे के हमें कहूँ क्या कहूँ longitudinal wave कहूँ hence they create drop and crest in the materials through which they pass तो इन्हें काना कहूँ काना क्रिएट करछे ड्रॉप आउ क्रेस्ट क्रिएट करछे ड्रॉप आउ क्रेस्ट क्रिएट करछे इटा के क्रेस्ट कहा जाउछे हाईएस्ट पॉइंट के आउ लोएस्ट पॉइंट के ड्रॉप कहा जाउछे ई प्रकार स्ट्रक्चर माने से मटेरियल क्रिएट करूछे सरफेस वेव्स आर कंसीडर्ड टू दी मोस्ट डैमेजिंग वेव्स तो समस्त को मोस्ट डैमेजिंग वेव्सटा केनटा सरफेस वेव तो आज आम एत पढ़मा किछटा पार्ट आम मे भी छाड़ी दे पारू छाड़ी देचु नेक्स्ट क्लास रे भल डिस्कशन करमा तो इने गोटे जेन आसला दुई प्रकार वेब जेन आसला गोटे हला लॉन्गिट्यूडिनल वेव्स आ गोटे ट्रांसवर्स वेव ये दुई प्रकार वेब कैटेगरी आसूची जिन तो लॉन्गिट्यूडिनल वेब काना लॉन्गिट्यूडिनल वेब होचे जेनटा कि काना करसी माने जेन वेबटा तार वेब्र डायरेक्शन रो पैरेलल हिसाब रे देखुन इटा गोटे मटेरियलटा इटा मन कर गोटे वेबटे मूव करूची तो जदि पार्टिकल मान सेम ई डायरेक्शन रे ये मूव कराला इटा के हमें कहूँ लॉन्गिट्यूडिनल वेव्स इटा केन कैटेगरी वेब प्राइमरी वेब खाली लॉन्गिट्यूडिनल वेव्स हिसाब रे जैसी ये क्या करसी स्ट्रेचिंग एंड स्क्वीजिंग माने मुड़ी माड़ी देसी माने टाणी दउजी और स्क्वीज कर दउजी कॉम्प्रेक्स करूजी आ किंबा स्ट्रेच करूजी लाइक धाड़ी रे देखुन इटा अपन ठिया हेछन इटा जदि आमे आके जागिर जदि घुची आसचु और आखे जाबुचु इटा काना पैरेलल हिसाब रे मूव करूचु तो इने देखुन केन प्रकार हबा पछाड़े जेन माने ठिया हेतिबे कंप्रेस हो स्क्वीज हो पाके पाके आसबे और आके जदि मूव कला धाड़ीटा आउ खाली खाली हो जिबा सेकेंड केस ट्रांसवर्स वेव इने देखुन इने केंती वाइब्रेट हेसी पार्टिकल माने जेन वेबटा वेब डायरेक्शन रे लॉन्गिट्यूडिनल और 90 डिग्री पार्टिकल मान को मूव करासी ताके आमे कहूँ ट्रांसवर्स वेव इटा मन करन वेब माने रॉकटे रहला इटा वेबटे मूव जाउची जदि वेबटा इनर पार्टिकल माने जन अछन इमान को जदि ई प्रकार मूव कराला और डिस्पर्स कराला ई प्रकार वाइब्रेट कराला इता के आमे कहमा ट्रांसवर्स वेव इने आसबे हमर सेकेंडरी वेव आउ सरफेस वेव आछन तो ई प्रकार जदि मूव होउची तो इने काना हबा मोर डिस्ट्रक्शन हबा तो ये दुई प्रकार वेब्र कैरेक्टरिस्टिक केन वेब आनुसी सरफेस वेब का आणुची ठीक अच्छे तो नेक्स्ट क्लास रे हम आर टी डिटेल जानमा चलून भल पढ़ून थैंक यू।